मैं इधर स्नैक्स का पेड़ लगाता हूं और मैं यह सेब का पेड़ लगाता हूं और मैं तो इधर समोसा का पेड़ लगाऊंगा। मैं मेरा पौधों पे पानी डालता हूं, मैं भी मेरा पौधों पे पानी दूंगा और मैं भी मेरा पौधों पे पानी दे देता हूं। अरे वाह, देखो देखो, मेरा स्नैक्स का पेड़ में बहुत सारा स्नैक्स उगा है, मैं आराम से खाऊंगा। और देखो दोस्तों, मेरा सेब का पेड़ में भी तो बहुत सारा सेब उगा है, लेकिन ये क्या हुआ, मेरा समोसा का पेड़ में तो उगा ही नहीं। अरे मोटू भैया, जब सब लोग लाइक सब्सक्राइब करेगा तभी तेरा समोसा का पेड़ उगेगा।